एठी मैं बसिकी भाबुଥିଲି कौन सब खाइबी कौन करी तापर देखला बेलू घरे बहुत सारा पूरा आइटम होता तो ताकू सब मुझे धरिकी पलि आसली गोटे थाली रे। तो ये देखो भात हूँ नेशनल आइटम तापर मटर तरकारी हूँ सुपर हीरो पोटल रसा हूँ विलियन आलू भर्ताटा कौन आपण मैंने कमेंट करी निश्चय कहतु। तो ये सब धरिकी मुझे पलि आसली खावाई किंतु गोटे जिनस पोटल रसाटा हूँ मो लंच इनकम्प्लीट जिनस सी नथिले भी खाई पारे। तो ये समस्त को पोटल रसाटा भल लगे कि नाई कमेंट करके निश्चय कहीदेवे। तो चैनल देखो मुझे सब खाइली खाई सारा पर शोली यहाँ हूँ सकाल वीडियो सकाल देखला बेलू मैंने पूरा वर्षा काची काची पूरा एमती पूरा पाग देती मो मैम भी थिला सी गला। तो तापर मुझे खाइली भात माछ तरकारी ये हूँ खारपाणिया माछ। वीडियो भल लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब।